कुछ ऐसे जानवर जिसे देख आप इसके आवाज का अनुमान नहीं लगा पाओगे, जैसे कि एल्क, जिसकी आवाज कुछ इस प्रकार डरावनी सी है। वहीं डरावने चीता की आवाज सुनकर तो आपको इनसे प्यार हो जाएगा। अब मत कहना कि पेंगुइन की आवाज आपने कभी नहीं सुनी, खासकर ऐसी आवाज। अब कोआला की आवाज सुनकर आपको अमरीश पुरी याद ना आ जाए तो कहना। शायद टी-रेक्स डायनासोर की आवाज ऑस्ट्रेलियन बस्टर्ड से लिया गया है, क्योंकि ये कुछ ऐसी साउंड करती है।